भारतीय जड़ी बूटियां कहने का मतलब ये अंग्रेजी जड़ी बूटियों के नाम लिख के लोगों को पागल बना रही है। इस बात में बोल रहा है आजकल कुछ कंपनियां ऐसी कर रही है जो चाहे ना कुछ लोग अंग्रेजी नाम लेके आ जाते हैं। अरे ये हमारे देश को गंगा जड़ी बूटी और हमारे देश वाली ज्यादा फायदेमंद है। वो पता नहीं लोग क्या कौन से जानवर का क्या निकाल के लेके आएंगे। तो ये प्योरेस्ट चीज है और पैकिंग भी शानदार है। हमने ग्लास बॉटल को यूज किया है, जैसे बॉटल सुंदर है उसको लगाने से भी इसके प्रभाव भी बहुत सुंदर है। सर के चेहरे का ये सर जानना चाहेंगे आपकी जो एज है वो कितनी है? ये देखिए फुट केयर क्रीम बनता हुआ एकदम आयुर्वेदिक क्रीम। ये दे रखी है।